अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं मोहम्मद अली ख़ान। आप देख रहे हैं जैसे कि ये एक अमृतसरी बीतल बकरी का इजाफ़ा किया है मैंने, और ये माशाअल्लाह से बड़ी खूबसूरत बकरी है। और माशाअल्लाह से इसका नकोड़ा चेक करें, इसकी हाइट चेक करें माशाअल्लाह से, और इसकी जो है पुठ चेक करें माशाअल्लाह से। मेरे हाथ में नहीं आती इसकी पुठ माशाअल्लाह से, वेरी गुड। और ये 80,000 रुपये की मैंने ख़रीदी है, और ये आते ही 2-3 दिन में क्रॉस हो गई है। और देखें अब ये क्या ब्रीड देगी।